हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टू आवर चैनल जी आई पॉइंट। एपिसोडे तुम्हारा देखते पावे क्लास 11 मैथ यूनिट 3 बीजगणित चैप्टर 5 क्वाड्रेटिक इक्वेशन अर्थात द्विघात समीकरण। अध्याय मोट 8 पार्टे कमप्लीट आलोचना करा हुई है। आज के तार मध्य तुम्हारा देखते पावे पार्ट 7 और पार्ट 7 आलोचना करा हुई है प्रश्नवाला 5B एर सूत्रगुली नहीं आलोचना एवं तार साथे MCQ और अति संक्षिप्त उत्तरधर्मी प्रश्नगुलिर सबगुली नहीं आलोचना। तुम्हारा जरा पार्ट 1 थेके माने ये अध्याय कमप्लीट देखते चाओ तारा आई बटने क्लिक करो सेखान थेके पे जाबे अथवा एर पोरेर पार्ट बा ए समस्त पार्टगुली एकसंगे पेते चाहले तुम्हारा डेस्क्रिप्शन बक्से जाओ सेखान थेके लिंक पे जाबे। ताहले चलो शुरू करी आजकेर विषय निये आलोचना। द्विघात समीकरण प्रश्नवाला 5B आमी एखन जानबो द्विघात समीकरणेर काल्पनिक बीज। एर आगेर पार्टे माने प्रश्नवाला 5A आमरा जेनेछि जे एकटा द्विघात समीकरण आकारटा आगे लिखी आमी ax2 + bx + c = 0 जेखाने a ≠ 0 एटा एक नं द्विघात समीकरण। एई द्विघात समीकरण কে আমরা কিভাবে সমাধান করেছি, যদি এখানে এ বি সি মানে এই যে সহগগুলি এগুলো যদি বাস্তব হয় এবং বীজ দুটিও যদি বাস্তব হয়, কারণ এই দ্বিঘাত সমীকরণে দুটি বীজ রয়েছে, এই বীজ দুটিও যদি বাস্তব হয় তাহলে কিভাবে সমাধান করে সেটা আমরা 5A তে জেনে গেছি। এখন 5B এ কি কি বিষয় নিয়ে আলোচনা করা হবে, তাহলে 5B এ দুটো পদ্ধতিতে আমরা সমাধান করব এই দ্বিঘাত সমীকরণকে। এক নম্বর পদ্ধতি যে এই যে সহগগুলি আছে এ বি সি সহগগুলি সহগগুলি বাস্তব কিন্তু বীজ দুটি অবাস্তব মানে কাল্পনিক। এইরকম ক্ষেত্রে আমরা এই পাঠে আলোচনা করব যে কিভাবে দ্বিঘাত সমীকরণ সমাধান করব। আর দুই নম্বর আরেকটা পাঠ হচ্ছে যে আমরা এ বি সি আছে এগুলোর মধ্যে যে কোনো একটি বা একাধিক সহগ জটিল সংখ্যা হলে তাহলে এটা আমাদের মাথায় রাখতে হবে এখন যে এই পার্টে মানে এই পার্ট 5B এ আমরা আলোচনা করব যখন দ্বিঘাত সমীকরণের সহগগুলি বাস্তব হবে কিন্তু বীজ দুটি অবাস্তব তখন আমরা ওই সমাধান করব। আর একটা যে ABC গুলোর মধ্যে যে যদি অবাস্তব হয় সে ক্ষেত্রে আমরা সমাধান করব। তাহলে এই পাঠে শুধুমাত্র 1 নম্বর এবং 2 নম্বর এই দুটি পদ্ধতিতে সমাধান করা হয়েছে। এখন জানব ax2 + bx + c = 0 a ≠ 0 একটা দ্বিঘাত সমীকরণ। এই সমীকরণে ABC সহগগুলির মান বাস্তব হলে সমীকরণটির জটিল বীজদ্বয় নির্ণয় করো। তাহলে এর আগে আমি বললাম যে এই সমীকরণের ABC বাস্তব এবং বীজ দুটিও যদি বাস্তব হয় তাহলে আমরা পার্ট 5A তে জেনে গেছি কিভাবে সমাধান করব। এখানে আমরা কিভাবে জটিল বীজদ্বয় বের করব, প্রথমে দেখো আমরা দুটো পদ্ধতি বলেছি। যদি ABC বাস্তব হয় এবং তার সাথে বীজ দুটি যদি অবাস্তব হয় মানে জটিল হয় তাহলে বীজ দুটি কী করে নির্ণয় করব, এক্ষেত্রে এখান থেকে বের করব। তাহলে দেখো এখানে ax2 + bx + c = 0 a ≠ 0 এটা 1 নম্বর দিলাম। আচ্ছা, এই 1 নং সমীকরণকে আমরা শ্রীধর আচার্যের সাহায্যে যদি সমাধান করি তাহলে লিখব যে শ্রীধর আচার্যের সাহায্যে পাই, সূত্রের সাহায্যে পাই কি পাই যে x = -b + √b² - 4ac/2a। এই সমাধানটা আমরা পেলাম। এখন কি করে বুঝবো যে এখানে যে দুটো বীজ পেলাম এই বীজ দুটো মানে কাল্পনিক কি করে বুঝবো, তাহলে আমরা লিখব যে এটি কাল্পনিক হবে মানে এটাকে আমরা যদি ধরে নিই এইভাবে যে ধরি এখানে দুটো বীজ আছে, তো একটা ধরে নিলাম α = -b + √
बी स्क्वायर माइनस फोर ए सी बाय टू ए एवं बीटा इक्वल टू धरे निलाम माइनस बी माइनस रूट ओवर बी स्क्वायर माइनस फोर ए सी बाय टू ए एबार लिखब जे एखन এই যে দুটো বীজ আলফা আর বিটা, আলফা ও বিটা বীজ দুটি কাল্পনিক হবে। কাল্পনিক মানে কথায় জটিল হবে, কাল্পনিক হবে যদি বি স্কোয়ার মাইনাস ফোর এ সি লেস দ্যান জিরো হয়। এটা আমরা আগেই জানি যে নিরূপক লেস দ্যান জিরো হওয়া মানে বীজ দুটি কাল্পনিক হবে। তাহলে এটা লেস দ্যান জিরো হওয়া মানে কি, এটা নেগেটিভ। তাহলে এই নেগেটিভ ভ্যালুটা ধরে নাও বি স্কোয়ার মাইনাস ফোর এ সি আছে, তো এখান থেকে যদি আমরা মাইনাস কমন নিই তাহলে কি পাবো, ফোর এ সি মাইনাস বি স্কোয়ার এটা পাবো। তাহলে এই নেগেটিভটুকু সামনে নিয়ে চলে আসার জন্য এটুকু পজিটিভ হয়ে যাচ্ছে। এবার এর উপর কি আছে, রুট ওভার আছে, তাহলে এর উপর রুট ওভার থাকার জন্য এটা মাইনাস ওয়ান। তাহলে রুট ওভার মাইনাস ওয়ান মানে কি, আয়োটা, আর রুট ওভার ফোর এ সি মাইনাস বি স্কোয়ার এটুকু থেকে যাচ্ছে, এই ফিগারটা চলে আসছে। তাহলে এই ফিগার একটা আই পেয়ে যাচ্ছি, আয়টা পেয়ে যাওয়া মানে এটা হচ্ছে কাল্পনিক। তাহলে আমরা এবার লিখব, অতএব বীজ দুটি আলফা ইকুয়াল টু, দেখো সাজিয়ে লিখলে মাইনাস বি বাই টু এ, আর এটা সমান আমরা কি পেলাম, আয়টা রুট ওভার, যেহেতু এটা নেগেটিভ, নেগেটিভ হলে শুধু কাল্পনিক হবে, তাহলে নেগেটিভ হলে এটা চলে আসবে আয়টা রুট ওভার ফোর এ সি মাইনাস বি স্কোয়ার বাই টু এ, এটা পেলাম। এবং বিটা সমান একই রকমভাবে যদি বের করি, মাইনাস বি বাই টু এ মাইনাস আয়োটা রুট ওভার ফোর এ সি মাইনাস বি স্কোয়ার বাই টু এ, কারণ ফোর এসিটা সামনে না আসলে এই আয়োটাটা আসবে না, আর এই ফোর এসিটা সামনে এই জন্য আসছে যে এটা নেগেটিভ, সেই জন্য সামনে চলে আসছে। তাহলে এটা নেগেটিভ হয়ে যাওয়ার জন্য আমরা কাল্পনিক বীজ পেয়ে যাচ্ছি। তাহলে কাল্পনিক বীজ যদি পেলাম তাহলে সেটা দেখো, এটা যেটা আছে তার এটা উল্টো হচ্ছে, তার মানে এটা এবং এটা পরস্পর অনুবন্ধী। তাহলে এটা তোমাদের মাথায় রাখতে হবে যে যখন আমরা বীজগুলো কাল্পনিক পাবো তো অবশ্যই বীজ দুটো পরস্পরের অনুবন্ধী হবে। এবার জানবো এ এক্স স্কোয়ার প্লাস বি এক্স প্লাস সি ইকুয়াল টু জিরো, এ নট ইকুয়াল টু জিরো, দ্বিঘাত সমীকরণের সমাধান যখন এ বি সি সহগুলির এক বা একাধিক জটিল সংখ্যা। তাহলে আমরা এ এক্স স্কোয়ার প্লাস বি এক্স প্লাস সি ইকুয়াল টু জিরো, এটা এক নং সমীকরণ ধরে নিলাম। তাহলে এক নং সমীকরণের আমরা বীজ দুটি যদি ধরে নিই, সমীকরণের বীজ দুটি আলফা ও বিটা হলে, শ্রীধর আচার্যের সাহায্যে আমরা সমাধান একটু আগে দেখালাম, তাহলে আলফা সমান আমরা পাবো মাইনাস বি প্লাস রুট ওভার বি স্কোয়ার মাইনাস ফোর এ সি বাই টু এ, এটা একটা পাবো, এবং বিটা সমান পাবো মাইনাস বি মাইনাস রুট ওভার বি স্কোয়ার মাইনাস ফোর এ সি বাই টু এ। তাহলে এখান থেকে আমরা বলতে পারি, দেখো যেহেতু এ বি সি এরা তিনটে যদি মানে জটিল সংখ্যা হয় তাহলে আলফা ও বিটাও হবে জটিল সংখ্যা। আমি মুখে বলে দিচ্ছি, লিখছি না, যেহেতু এরা জটিল সংখ্যা তাহলে আলফা বিটা বীজ দুটিও জটিল সংখ্যা। এক্ষেত্রে মনে রাখবে যে এই আলফা এবং বিটা এই দুটো যে বীজ আছে এরা কিন্তু অনুবন্ধী জটিল সংখ্যা হবে না, এটা মাথায় রাখতে হবে। এবার এ ও বি এর মধ্যে যে কোনো একজন যদি জটিল মানে অনুবন্ধী এ হয়, জটিল সংখ্যা হয় যে কোনো একজন এ ও বি এর মধ্যে, অথবা এ বি যদি দুজনে হয় শুধু সি বাদ দিয়ে, তাহলে এই যে বীজ দুটি আলফা ও বিটা আছে এরা সমান হবে যদি বি স্কোয়ার মাইনাস ফোর এ সি ইকুয়াল টু জিরো হয়, আর অসমান হবে যদি বি স্কোয়ার মাইনাস ফোর এ সি নট ইকুয়াল টু জিরো হয়। তাহলে অসমান বীজ থাকবে আর এটা সমান বীজ থাকবে, একই রকম মানে পার্ট এ যেরকমভাবে করেছি সেই রকমই, শুধু এখানে আমাদের মাথায় রাখতে হবে যে এই বীজগুলো হচ্ছে কাল্পনিক বীজ। তাহলে এবার আমরা আলোচনা করব এই অধ্যায়ের উপর এমসিকিউ এবং অতি সংক্ষিপ্ত উত্তরধর্মী সমস্ত প্রশ্ন নিয়ে আলোচনা। প্রশ্নমালা ফাইভ বি এর এমসিকিউ প্রশ্ন এক নম্বর হচ্ছে, এম এর যে ক্ষুদ্রতম মানের জন্য এক্স স্কোয়ার প্লাস ফাইভ এক্স প্লাস এম ইকুয়াল টু জিরো এই সমীকরণটির কাল্পনিক বীজ থাকবে। তাহলে কোনো সমীকরণের কাল্পনিক বীজ থাকবে যদি তার নিরূপক লেস দ্যান জিরো হয়। তাহলে লিখব যে এক্স স্কোয়ার প্লাস ফাইভ এক্স প্লাস এম ইকুয়াল টু জিরো সমীকরণের কাল্পনিক
काल्पनिक बीज थाकबे जदि निरूपक लेस दें जीरो है तेल निरूपकटा एखान जो बेर करी समीकरण थे तेल पा फाइव स्क्वायर माइनस फोर डट वन डट एम लेस दें जीरो तेल एट फोर एम टा ओदी के पाठाले पा फोर एम ग्रेटर दें पचिस एट पाँच पाँच पचिस हो जाए तेल फोर एम टा बड़ो कार पचिस थे ये सम्भव कौन है तेल सम्भव जखन जखन एम इक्ुअल टू देखो एम एर मान एखे कत बसाले सब समय पचिस थे बड़ो थको एम एर मान जो चार बसाई तेल चार चारे षोलो पचिस थे बड़ो हा पाँच बसाले चार पाँच कूड़ी बड़ो हा छय बसाले चार छय चौबीस बड़ो हा एकमात्र सात बसाले एदिकट बड़ो है तेल एम एर मान सात तेल उत्तर पे गलम तेल एखे उत्तर हे डी दु नम्बर देखो सर्वनिम्न घात एवं वास्तव सहग विशिष्ट जे समीकरण एक बीज देव आज वन प्लस आई तेल से हलो मैं एक बीज देव आज वन प्लस आई तेल तर समीकरण कौनटा तेल जानी जे एक बीज वन प्लस आई होले अपर बीजटी की है बीजेर अनुबंधी है मैं वन माइनस आयोटा हबे तेल ये दुटो बीज आमरा पे गलम तेल ये बीज दुटो के लिए समीकरण तैरि करी तेल अतए निर्णय समीकरण निर्णय समीकरण फर्मूला एक्स स्क्वायर तारपर बीज दुटोर जोगफल इंटू एक्स तारपर बीज दुटोर गुणफल इक्वल टू जिरो तेल बीज दुटोर जोगफल करी बीज दुटो हच्छे वन प्लस आयोटा तार साथे जोग हबे वन माइनस आयोटा और गुणफल हे वन प्लस आयोटा वियोग फल हे वन माइनस आयोटा मैं बीज दुटोर गुणफल एबारे क्योंकुलेशन करी एखे आयोटा आयोटा केटे जाए एक्स स्क्वायर माइनस टू एक्स प्लस एखे मैं जो गुण करी हमें पा वन स्क्वायर माइनस आयोटा स्क्वायर इक्वल टू जिरो क्योंकुलेशन करी एक्स स्क्वायर माइनस टू एक्स प्लस वन और आई स्क्वायर मैं कि माइनस वन तेल प्लस वन हो जाए अच्छा आई स्क्वायर मान एखे बसे देव जेहेतु आई स्क्वायर इक्वल टू माइनस वन अच्छा तेल ये पा एक्स स्क्वायर माइनस टू एक्स प्लस टू इक्वल टू जिरो तेल कौन अपशन संगे मिलछे एटा अपशन बी एबार प्रश्न तीन चार एवं पाँच लिखे तीन नम्बर प्रश्न देखो कोनो एकटी द्विघात समीकरणे निरूपक जदि शून्य है ना शून्य अपेक्षा क्षुद्रत है मैं शून्य थेके जदि निरूपकटा छोट है तबे समीकरणटी बीजद्वयेर उभय वास्तव है एक नम्बर नहीं ए नम्बर और बी हे उभय काल्पनिक है सी अपशन हे एक वास्तव अपरटी काल्पनिक और डी एर को नय तो जानी निरूपक जदि लेस दैन जिरो है मैं जिरो थे छोटो है तेल बीजद्वय की है काल्पनिक है तेल अन्सार हे बी चार नम्बर को द्विघात समीकरण एक बीज टू प्लस थ्री आई थ्री आयोटा हमें समीकरणटी की है तेल लिखब जो एक्टिवीज टू प्लस थ्री आयोटा हम अपर बीजटी की है टू माइनस थ्री आयोटा तेल निर्णय समीकरण की पा निर्णय समीकरण फर्मूला हे एक्स स्क्वायर माइनस बीज दुटोर जोगफल इंटू एक्स तरह बीज दुटोर गुणफल इक्वल टू जिरो ये फर्मूला बीज दुटोर जोगफल एखे बसाई टू प्लस थ्री आयोटा तर संगे जोग करब टू माइनस थ्री आयोटा और गुण करब टू प्लस थ्री आयोटार संगे टू माइनस थ्री आयोटा एब क्योंकुलेशन करब एक्स स्क्वायर माइनस एखे थ्री आयोटा केटे जाए पा फोर एक्स प्लस एखे टू स्क्वायर माइनस थ्री आयोटा तर होल स्क्वायर इक्वल टू जिरो एक्स स्क्वायर माइनस फोर एक्स प्लस फोर एखे आई स्क्वायर है आई स्क्वायर मान कि माइनस वन और एखे माइनस प्लस और तीन तीन ये नय तेल पाबा एक्स स्क्वायर माइनस फोर एक्स प्लस तेर इक्वल टू जिरो ये समीकरण तेल एट मिलसे कौन अपशन संगे अपशन बी हो गल एबार पाँच नम्बर चले आसि ए पी स्क्वायर प्लस बीपी प्लस सी इक्वल टू जिरो द्विघात समीकरण एक बीज बोले माइनस आयोटा वाई माइनस एक्स जेखने एक्स वाई किन्तु रियल नम्बर हम अपर बीजटी की है तेल तो जानी एक बीज जदि काल्पनिक है
अपर बीजाओ कल्पनिक है क्योंकि तरह अनुबंधी कल्पनिक है तेल अनुबंधी को क्यों करबा जो कल्पनिक पार्ट आज तरह सामने सैनटा के चेन्ज करब ते माइनसटा शुद्ध प्लस है बाकी एक ही थको तेल माइनसटा प्लस ये अपशन आधुम्र सी ए देखो तेल ये माइनसटा प्लस हो गए आयो आयोटा वाई और ये जा आई तेल एखे अपशन हे सी तेल एम सी किऊ शेष हलो एबार चले जाब अति संक्षिप्त उत्तरधर्मी नहीं आलोचन अति संक्षिप्त उत्तरधर्मी एखे दस टी अंक आई वर्गर अंतरूपे प्रकाश कर समाधान करो मैं एखे एक्सर भैलूटा बेर करते हैं तेल दोटो अंक तुले परपर दुटो करब प्रथम देखो एक नम्बर एक्स स्क्वायर प्लस वन इक्वल टू जिरो एखे क्यों मैं दोटी वर्गर अंतरूपे प्रकाश करार पर एक्सर भैलू बेर करब तेल देखो हमें लिखी एक्स स्क्वायर ये माइनस माइनस वन इक्वल टू जिरो ये लिखते परि ये क्यों लिखल देखो एक्स स्क्वायर माइनस माइनस वन मैं कि जानी आयोटा स्क्वायर ये माथाय रखे तुम्हारा जे आई स्क्वायर इक्वल टू माइनस वन अलरेडी जानो तुम्हारा तेल ये माइनस वन तैरि करब नहीं ओखे आई स्क्वायर बसब तेल देखो दोटी वर्गर अंतरूपे प्रकाश हो गए एबंध समाधान करब एबारो भाव समाधान करते पर मैं फर्मुला बेर करते सरसि करते एक्स स्क्वायर इक्वल टू हमें लिखते परि आई स्क्वायर तेल एखान एक्स समान पे जा प्लस माइनस आयोटा तेल निर्णय समाधान हो गल तेल एखे लिखे शुद्ध निर्णय समाधान प्लस माइनस आयोटा एबार एक ही रकम भाव दुई नम्बर करी नाइन एक्स स्क्वायर प्लस षोलो इक्वल टू जिरो तेल एक ही रकम भाव सजाले लिखब थ्री एक्स तर होल स्क्वायर और एखे माइनस देवार पर माइनस फोर तर होल स्क्वायर इक्वल टू जिरो ये लिखते ही पारि आमरा ताले एबार देखो थ्री एक्स तर होल स्क्वायर अच्छा माइनस फोर मैं एखे कि फोर आर माइनस वन आइनस वन जगह लिखते परि आई तर होल स्क्वायर इक्वल टू जिरो क्यों लिखल जेहेतु आई स्क्वायर इक्वल टू माइनस वन तेल माइनस वन जगह आई लिखे दिए एबार देखो सुविधा हलो आप करब एबारे ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर फर्मूला से थ्री एक्स प्लस फोर आयोटा एक बार बसब और थ्री एक्स माइनस फोर आयोटा इक्वल टू जिरो एबार मैंने जो आलदा कर दी तेल लिखब जो है थ्री एक्स प्लस फोर आयोटा इक्वल टू जिरो अथवा थ्री एक्स माइनस फोर आयोटा इक्वल टू जिरो तेल एखान जो एक्स बेर करी हमें पा माइनस फोर आयोटा बाई थ्री और एखान एक्स बेर कर ले पा प्लस फोर आयोटा बाई थ्री तेल निर्णय समाधान हमें कि लिखब जो निर्णय समाधान एक्स इक्वल टू तेल क्यों पाची एक ही पाची मान शुद्ध प्लस और माइनस तेल लिखब प्लस माइनस फोर आयोटा बाई थ्री एटाई हे अन्सार एबार तीन नम्बर और चार नम्बर दोटी अंक तुले देखो एगुलो आमरा किभावे करब एटाके फर्मुलाय साजाबो किभावे देखो एक्स स्क्वायर तारपर एक्स एर जगह लिखी आमरा टू डट एक्स डट वन बाय टू ताहले ए टू और टू केटे गेले तो एक्स ही थाकबे अच्छा एटाके फर्मुलाय साजाते गेले आमरा एखाने वन बाय टू तार होल स्क्वायर एकटा एक्सट्रा निलाम अच्छा ताहले एटा एक्सट्रा जखन निलाम ताहले वन माइनस वन बाय टू एक्सट्रा नियेछि ओइजन्य माइनस करे दिलाम इक्वल टू जिरो এভাবে আমরা সাজাবো এখানে একটা ফর্মুলা আমরা পেয়ে গেলাম এটুকু সেটা হচ্ছে x প্লাস ওয়ান বাই টু তার হোল স্কোয়ার আর এটা ক্যালকুলেশন করলে পাবো প্লাস থ্রি বাই ফোর মানে এখানে ওয়ান বাই ফোর হয়ে যাবে তারপর ওয়ান থেকে বিয়োগ করলে এটা থ্রি বাই ফোর পাবো আচ্ছা তাহলে এখানে x প্লাস ওয়ান বাই টু তার হোল স্কোয়ার দেখো এটা একটা বর্গ পেয়েছি এটাকেও বর্গ আমরা তৈরি করব কিন্তু এখানে মাইনাস করতে হবে যেহেতু অন্তরূপে প্রকাশ করতে বলেছে তাহলে এখানে মাইনাস করলে রুট থ্রি আই বাই টু তার होल स्कोर इक्वल टू जिरो देखो रूट थ्री तरह होल स्कोर मैंने कि थ्री और आई स्कोर मैंने कि माइनस वन से एखे आसले प्लस हो जाए नीचे फोर हो जाए तेल ये आयोटा दिए सजिए देव तेल देखो अंतरूपे प्रकाश हो गल फर्मुला ए स्कोर माइनस बी स्कोर पुट करब प्लस रूट थ्री आयोटा बाय टू एक पा एक्स प्लस हाफ माइनस रूट थ्री आयोटा बाय टू इक्वल टू जिरो तेल लिखब जो है एक्स प्लस हाफ प्लस रूट थ्री आयोटा बाय टू इक्वल टू जिरो अथवा एक्स प्लस हाफ प्लस माइनस रूट थ्री आयोटा बाय टू इक्वल टू जिरो ताले एखान थेके एक्स आमरा पे जाबो माइनस हाफ माइनस रूट थ्री आयोटा बाय टू और एखान थेके एक्स समान आमरा पाबो माइनस हाफ प्लस रूट थ्री आयोटा बाय टू ताले
एक ही पेलम शुद्ध एखे प्लस एखे माइनस दुटो तेल लिखब जो निर्णय समाधान निर्णय समाधान एक समान सरसरी हाफ वन बाई टू वन बाई टू जो कमन नहीं बसाय तेल वन बाई टू कमन नीले भितरे माइनस वन प्लस माइनस रूट थ्री आयोटा बाई टू ना आय बाई टू है ना शुद्ध रूट थ्री आयोटा तेल एटा होच्छे अन्सार मैं युटो के एकसाथे लिखे दिलाम एक ही रकम भाव जो ये अंकटा करी तेल ये पद्धति करते हम प्रथम दुई कमन नीते हैं नहीं आउट कर दीते हैं एक कथा दुई दिए उभय पक्ष के भाग कर ले एक्स स्क्वायर प्लस एक्स प्लस फाइव बाय टू इक्वल टू जीरो ये पाब तुम्हारा ब्राकेटे लिखे देवे जो उभय पक्ष के दुई द्वारा भाग एबार फर्मुलाय सजाई एक्स स्क्वायर प्लस टू डट एक्स बसालम तेल एखे वन बाय टू बसाते हैं तेल वन बाय टू एर स्क्वायर नीते हैं मैं वन बाय फोर नीते हैं प्लस फाइव बाय टू आछे ए वन बाय फोर एक्सट्रा बेसि नहीं तेल एक माइनस वन बाय फोर कर दिलम इक्वल टू जीरो तेल एखान एटुकु एक फर्मुला हो गए एक्स प्लस हाफ तर होल स्क्वायर फर्मुला और एटुकु आमरा क्यालकुलेशन करले पाबो टेन माइनस वन मान नाइन बाय फोर इक्वल टू जीरो अच्छा एखाने एबार माइनस करते हबे तेल एक्स प्लस हाफ तर होल स्क्वायर माइनस कर ले थ्री आयोटा बाय टू तर होल स्क्वायर कर दिलम तेल थ्री तीन तीन कत नय दुई दिए चार है एबार आयोटा स्क्वायर मैंने कि माइनस वो माइनस और माइनस गुण कर ले प्लस हो जाए तेल माइनस करते गले आयोटा स्क्वायर नीते हमको एबार फर्मुला पुट करी ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर एक्स प्लस हाफ प्लस थ्री आयोटा बाय टू और एक एक्स प्लस हाफ माइनस थ्री आयोटा बाय टू इक्वल टू जीरो तेल आलदा कर ले एक्स प्लस हाफ प्लस थ्री आयोटा बाय टू इक्वल टू जीरो तेल एखान थेके एक्स समान पाबो आमरा माइनस हाफ माइनस थ्री आयोटा बाय टू और एखान थेके आमरा पाबो एक्स प्लस हाफ माइनस थ्री आयोटा बाय टू इक्वल टू जीरो तेल एक्स समान पाबो माइनस हाफ प्लस थ्री आयोटा बाय टू तेल आमरा लिखब जो निर्णय समाधान तुम्हारा एक अंक भलोभवे बुझते पर सबगुलो करते पर एक समान एकसाथे जो लिखी हमें हाफ कमन नहीं लिखब माइनस वन प्लस माइनस थ्री आयोटा तेल अन्सार हो गल एबार पाँच नम्बर और छय नम्बर अंक नहीं रकम भाव करब प्रथम तीन कमन निब एक कथा उभय पक्ष के तीन द्वारा भाग कर ले एक्स स्क्वायर माइनस टू बाय थ्री एक्स प्लस टू बाय थ्री इक्वल टू जीरो एखे लिखबे उभय पक्ष के तीन द्वारा भाग अच्छा एबार फर्मुलाय सजाई एक्स स्क्वायर माइनस टू डट एक्स डट वन बाई थ्री एटुकु क्योंकुलेशन कर लेटाई आसें अच्छा एक एक्सट्रा हमें वन बाय नाइन निल मैं वन बाय थ्री तर होल स्क्वायर निल माइनस कर देव पर टू बाय थ्री माइनस वन बाय नाइन इक्वल टू जीरो तेल देखो एखान एटुकु एक फर्मुला से एक्स माइनस वन बाय थ्री तर होल स्क्वायर फर्मुला और यटुकु जदि क्योंकुलेशन करी तेल पा छय माइनस एक मान फाइव बाय नाइन इक्वल टू जीरो तेल एक्स माइनस वन बाय थ्री तर होल स्क्वायर ये माइनस करते ही जेहेतु अंतरूपे प्रकाश करते हैं माइनस कर ले माइनस वन भरे पा तेल माइनस वन मान कि आयोटा स्क्वायर तेल ये हमें लिखब रूट फाइव आयोटा बाय थ्री तर होल स्क्वायर इक्वल टू जीरो देखे नाओ रूट फाइव स्क्वायर मैं फाइव आयोटा स्क्वायर मैं माइनस वन गुण कर प्लस हो जाए और ये तीन स्क्वायर मैं नय एबार फर्मुला पुट कर देव ए एक्स बाय एक्स माइनस वन बाय थ्री प्लस रूट फाइव आयोटा बाय थ्री एक होच्छे एक्स माइनस वन बाय थ्री माइनस रूट फाइव आयोटा बाय थ्री इक्वल टू जीरो एबार आलादा कर दी जे होय एक्स माइनस वन बाय थ्री प्लस रूट फाइव बाय रूट फाइव आय बाय थ्री एटा एकटा होबे और एक्स समान और एक पाबो एखान थेके इक्वल टू जीरो तेल एखान जो एक्स बेर करी तेल पा वन बाय थ्री माइनस रूट फाइव आयोटा बाय थ्री और एखान पा एक्स इक्वल टू वन बाय थ्री प्लस रूट फाइव आयोटा बाय थ्री तेल निर्णय समाधान एकसाथे जो लिखी निर्णय समाधान तेल एक्स समान है वन बाय थ्री जो कमन नहीं लिखी तेल भर वन प्लस माइनस रूट फाइव आयोटा ये हे अन्सार एबार छय नम्बरटा जदि करी तेल उभय पक्ष के आठ दिए भाग कर देव तेल ये पा एक्स स्क्वायर प्लस एट आठ दिए भाग कर ले एक्स बाय टू हो जाए और इटे आठ दिए भाग कर ले तेरो बाय आठ इक्वल टू जीरो एखे लिखबे उभय पक्ष के आठ द्वारा भाग एबार एक ही रकम फर्मुला जदि सजाई एक्स स्क्वायर प्लस टू डट एक्स डट
वन बाय फोर कर दिलाम कारण दुई दिए फोर काटले टू नीचे थाकबे ताहले वन बाय फोर जदि नहीं ताहले एखाने वन बाय सोलो नीते हबे ताहले वन बाय फोर होल स्क्वायर हबे अच्छा तारपर तेरो बाय आठ आछे माइनस वन बाय सोलो एकटा एक्सट्रा नीते हबे जे ताहले एटा एटा जिरो हो जाच्छे अच्छा एबार एटु एखान थेके एटु एकटा फर्मुला सेटा एक्स प्लस वन बाय फोर तार होल स्क्वायर फर्मुला अच्छा एखाने एटा होच्छे वन बाय फोर तार होल स्क्वायर किन्तु ठीक आछे ओई जन्य फर्मुलाय ए स्क्वायर प्लस टू ए बी प्लस बी स्क्वायर चले आसछे आर एटा क्यालकुलेशन जदि करी आमरा ताहले कत पाबो छब्बीस माइनस एक मैं पचिस बोलो इक्ुअल टू जिरो तेल ये माइनस करते हैं तेल एक्स प्लस वन बोर तरह होल स्कोर ये माइनस जख ही करब तेल फाइव आईटा हो जाए बोर तरह होल स्कोर इक्ुअल टू जिरो तेल दोटो वर्ग तैरि करते ही जेहेतु ये बोले दोटी वर्गर अंतरूप प्रकाश अच्छा एबार फर्मुला पुट कर दिए ए स्कोर माइनस बी स्कोर तेल वन बोर प्लस फाइव आई बोर ये एक पा एक्स प्लस वन बोर माइनस फाइव आईटा बाय फोर इक्वल टू जिरो ताले होय एक्स प्लस वन बाय फोर प्लस फाइव आईटा बाय फोर इक्वल टू जिरो एकटा अथवा एक्स प्लस वन बाय फोर माइनस फाइव आईटा बाय फोर इक्वल टू जिरो ताले एखान थेके एक्स आमरा पाबो माइनस वन बाय फोर माइनस फाइव आईटा बाय फोर आर एखाने पाबो एक्स समान माइनस वन बाय फोर प्लस फाइव आईटा बाय फोर ताहले लिखब निम्ने समाधान निम्ने समाधान एक समान एकसाथे जो लिखी तेल वन बाय फोर टा कमन नहीं निलाम तारपर लिखी जदि ताहले माइनस वन प्लस माइनस फाइव आईटा एबार सात नम्बर और आठ नम्बर अंक करब अंकगुलो जेहेतु प्रसेस एक ही ताहले तुम्हारा शुद्ध देखो ताहले प्रैक्टिस हो जाए अच्छा एखाने देखो नाइन एक्स स्क्वायर सात नम्बर प्लस बारो एक्स प्लस टेन इक्वल टू जिरो तेल ये जो सरसरी फर्मुलाय सजाते परि देखो थ्री एक्स तार होल स्क्वायर प्लस टू डट थ्री एक्स तेल कत हलो टू डट थ्री एक्स एबार बी लागबे बी तेल आमि फोर निये निलाम ताहले ना ना फोर ना एखाने दुई निते हबे दुई निले कि हबे देखो दुई दुई चार तीन चार बारो एक्स मिले जाच्छे तेल एखाने एकटा दुई जखन निलाम एखाने आमरा चार निये नि तेल बाकी थाकछे छय इक्वल टू जिरो तेल देखो युटो जो कर ले दस एटुकु बारो एक्स एटुकु नाइन एक्स स्क्वायर तेल देखो ये एक फर्मुला चले आसल जो थ्री एक्स प्लस टू मैं चार मान टू एर स्कोयर तर होल स्कोयर प्लस सिक्स आई सिक्स के अच्छा सिक्स थक इक्ुअल टू जिरो एबंधा जो सजाई जो सिक्स थ्री एक्स प्लस टू तर होल स्कोयर ये माइनस कर लेते रूट सिक्स निल आयोटा तर होल स्कोयर इक्ुअल टू जिरो रूट सिक्स स्कोयर मैंने कि छय और आई टू स्कोर मैंने माइनस वन तेल माइनस वन एर संगे गुण कर ले प्लस वन हो जाए अच्छा एबंधा फर्मुला फिलब जो थ्री एक्स प्लस टू प्लस रूट सिक्स आयोटा थ्री एक्स प्लस टू माइनस रूट सिक्स आयोटा इक्वल टू जिरो तेल थ्री एक्स प्लस टू प्लस रूट सिक्स आयोटा इक्वल टू जिरो अथवा थ्री एक्स प्लस टू माइनस रूट सिक्स आयोटा इक्वल टू जिरो तेल एखान एक समान कि पा एक समान पा माइनस टू माइनस रूट सिक्स आयोटा बाय थ्री थ्रीटा नीचे चले आसबे और एखाने आमरा एक समान पाबो जेटा माइनस टू प्लस रूट सिक्स आयोटा बाय थ्री ताहले एकसाथे जदि लिखी अतएव निर्णय समाधान ताहले एक समान कि हबे वन बाय थ्रीटा तो कमन चले आसछे आमरा पाबो माइनस टू प्लस माइनस रूट सिक्स आयोटा एटा होच्छे आंसर अच्छा एखाने एक ही रकम भाव जो करी उभय पक्ष के पाँच द्वारा भाग तेल एक्स स्क्वायर माइनस सिक्स बाय फाइव एक्स प्लस वन इक्वल टू जिरो एखे लिखे दे उभय पक्ष पाँच द्वारा भाग फर्मुला सजा एक्स स्क्वायर माइनस टू डट एक्स डट तारपर आमरा लिखब थ्री बाय फाइव तेल एटुकु गुण कर देखो सिक्स एक्स बाय फाइव चले आसछे तेल एखे थ्री बाय फाइव तार होल स्क्वायर मैं नय बाय पचिस एक्सट्रा निलाम तेल वन थेके आमरा नय बाय पचिस बाद दिए दी जेटा एक्सट्रा आमी निच्छी सेटा पर वियोग कर दिच्छी एक ही ब्यापार ताहले एकटु एखान थेके एकटुकु एकटा फर्मुला एटा होच्छे थ्री बाय फाइव तार होल स्क्वायर ताहले एक्स माइनस थ्री बाय फाइव तार होल स्क्वायर फर्मुला एटा ए स्क्वायर माइनस टू ए बी प्लस बी स्क्वायर और ए वन थेके एटा वियोग करले आमरा पाबो षोलो बाय पचिस इक्वल टू जिरो अच्छा ताहले एक्स स्क्वायर माइनस थ्री बाय फाइव तार होल स्क्वायर ये माइनस कर ले फोर आयोटा बाय फाइव तार होल स्क्वायर लिखब
कारण ये फोर मान कि षोलो हो जाए स्कोयर फाइव पचिस और आई टू स्कोयर मैं माइनस पाव से प्लस कर देवे एबार्ड ए स्कोयर माइनस बी स्कोयर फर्मुला मैं एक ही प्रसेस तुम्हारा बुझते शुद्ध प्रैक्टिस कर तुम्हारा फोर आईटा बाय फाइव एकटा और एक फोर आईटा बाय फाइव इक्वल टू जीरो एबार शुद्ध आलदा कर देव तेल पा एक्स इक्वल टू सरसर लिखी एट समान तो जीरो पा तेल सरसर थ्री बाय फाइव माइनस फोर आईटा बाय फाइव पा और एक समान पा थ्री बाय फाइव प्लस फोर आईटा बाय फाइव तेल निर्णय समाधान एकसाथे जो लिखब तक एक्स इक्वल टू देखो थ्री बहुत जो फाइव कमन नहीं वन बाय फाइव तेल थ्री थे प्लस माइनस फोर आईटा एट आंसर नय और दस नम्बर प्रश्न नहीं नय नम्बर ए स्कोयर एक्स स्कोयर माइनस टू ए एक्स प्लस टेन इक्वल टू जीरो ये जो सरसरी सजा देखो ए एक्स तार होल स्कोयर माइनस टू डट ए एक्स डट वन कर दिल एखे वन निल एटुकू फर्मुला गलो तेल दस मध्य थे वन नहीं थकल नय इक्वल टू जीरो तेल देखो एखान एटुकू एक फर्मुला से एक्स माइनस वन तार होल स्कोयर और नय एखे प्लस आज माइनस करते गले थ्री आयोटा तार होल स्कोयर तेल दोटो वर्गर अंतरूपे प्रकाश हो गल कारण ये नय और माइनस तो ये माइनस एखे गुण कर ले प्लस नाइन हो जाए एबार फर्मुला फेली ए स्कोयर माइनस बी स्कोयर तेल ए एक्स माइनस वन प्लस थ्री आयोटा और एक एक्स माइनस वन माइनस थ्री आयोटा इक्वल टू जिरो तेल भेगे दी जो है ए एक्स माइनस वन प्लस थ्री आयोटा इक्वल टू जिरो अथवा ए एक्स माइनस वन माइनस थ्री आयोटा इक्वल टू जिरो तेल एखान एक्स जो बेर करी हमें तो प्रथम ए एक्स समान लिखब वन माइनस थ्री आयोटा तरपर एक्स समान कि लिखब वन बाय ए इंटू वन माइनस थ्री आयोटा और एखान ए एक्स समान पाब हमें वन प्लस थ्री आयोटा तेल एक्स समान कि पाब वन बाय ए इंटू वन प्लस थ्री आयोटा तेल एखान लिखब जो निर्णय समाधान निम्न समाधान एक्स इक्वल टू वन बाय ए और ये दोटो एकसाथे लिखले वन प्लस माइनस थ्री आयोटा तेल एट आंसर हो गल समाधान अच्छा दस नम्बर देखो हमें उभय पक्ष ना एक भाग करते हैं सरसरी जाए टू एक्स तार होल स्कोयर कर लगे माइनस टू डट टू एक्स तेल फोर एक्स हलो आरो थाकबे कत सिक्स तेल एखे लिखब सिक्स पी तेल एट कत हलो चार ना सिक्स पी ना एखे थ्री पी है ताहले कि गुण कर बारो एक्स पी आसे थ्री पी जदि है तेल एखे नीते हैं नाइन पी स्कोर कारण थ्री पी तर होल स्कोयर मैं कि नाइन पी स्कोर तेल पचिस पी स्कोर थे नटा नहीं निले थकलो और षोलोटा पी स्कोर इक्वल टू जिरो एखान एटुकू एक फर्मुला से कीसर फर्मुला टू एक्स माइनस थ्री पी एट थ्री पी तर होल स्कोयर तेल ये टू एक्स माइनस थ्री पी तर होल स्कोयर फर्मुला और ये माइनस करते गले फोर पी आयोटा तर होल स्कोयर हो जाए तर फोर पी आयोटा तर होल स्कोयर कर ले ठीक चले आसें एबार ए स्कोयर माइनस बी स्कोयर फर्मुला तेल टू एक्स माइनस थ्री पी प्लस फोर पी आयोटा और एक टू एक्स माइनस थ्री पी माइनस फोर पी आयोटा इक्वल टू जिरो एबार आलादा कर दी जो है टू एक्स माइनस थ्री पी प्लस फोर पी आयोटा इक्वल टू जिरो अथवा टू एक्स माइनस थ्री पी माइनस फोर पी आयोटा इक्वल टू जिरो तेल एखान जो एक्स बेर करी तेल अच्छा लिखी टू एक्स बेर कर ले थ्री पी माइनस फोर पी आयोटा तेल एक्स समान पा हाफटा नीचे बसिए दी हाफ नीचे बसार पर हमें पा थ्री पी माइनस फोर पी आयोटा एखान पीटा कमन लेते कमन ले लिखते परि पी बाय टू थ्री माइनस फोर आयोटा ये पा और एखे टू एक्स समान बेर कर ले थ्री पी प्लस फोर पी आयोटा तेल एक्स समान कि दुईटा नीचे नाम पी कमन नहीं निल थ्री प्लस फोर आयोटा पेलम एकसाथे जो लिखी जो निर्णय समाधान निर्णय समाधान एक्स इक्वल टू पी बाय टू थ्री प्लस माइनस
फोर आयोटा तेल समाधान कमप्लीट हो गल तेल आजकल भिडियोते पर्यत एर परवर्ती भिडियो तुम्हारा देखो सेखने संक्षिप्त उत्तरधर्मी समस्त प्रश्नगुलि पा और से भिडियो देखते गले स्क्रिने जो भिडियो देखते क्लिक करो तो पे जा बंधुरा सबाई भलो थको सुस्थ भिडियो देखार जो धन्यवाद।